सवाल यह है कि बसाओकत कोई नमाज पढ़ते हुए दिल ही दिल में पढ़ता है यानी दिल ही दिल में कुरान पढ़ता है खराद करता है या इतनी आवाज़ से भी नहीं पढ़ता कि दूसरों को तो क्या ख़ुद को भी सुनाई ना दे तो क्या इस तरह नमाज हो जाएगी जवाब यह है पढ़ने की तारीफ में मा ने लिखा है कि पढ़ना कम अज़ कम इतना कहलाएगा यानी जिसे ये कहा जाएगा कि ये इसने पढ़ा है कि वो इतनी आवाज़ से पढ़े जिसे कोई रुकावट ना हो शोर शराबा ना हो तो कम अज़ कम उसे खुद सुन ले इसको कहते हैं पढ़ना दूसरे को आवाज़ जाए वो पढ़ना नहीं वो तो सुनाना है अगर कोई इस तरह नमाज में क़ैरात नहीं करता कुरान नहीं पढ़ता नमाज इस तरह नहीं पढ़ता तो उसकी नमाज नहीं होगी बहुत से लोग इसमें मुबतला होते हैं कि वो नमाज़ पढ़ते हुए इतनी आवाज़ से भी नहीं पढ़ते कि कम अज़ कम उनको ख़ुद को सुनाई दे खुद के कान सुन लें जबकि पंखे वगैरह बंद हों अगर ये ना चलते हो तो आवाज़ सुन लेगा अगर ये चल रहे हैं लेकिन जाहिर सी बात है इनकी आवाज़ की वजह से या वैसे शोर शराब आए किसी जगह तो उसकी वजह से आवाज़ ना आए वो एक अलग बात है तो इसलिए इतनी आवाज़ से पढ़ना नमाज़ में ज़रूरी है जो इस तरह भी नहीं पढ़ते यानी दिल्ली दिल में पढ़ते हैं या ऐसी इस तरह पढ़ते हैं कि उन्हें खुद भी आवाज़ नहीं आती तो फिर याद रखिए कि इस तरह नमाज नहीं होगी इसी तरह इसके साथ साथ बाज लोग ये भी पूछते हैं कि बाज़ लोग तो, तो इतनी ज़ोर से पढ़ते हैं कि बराबर वाले को सारा समझ में आ रहा होता है कि बराबर वाला सुन लेता है कि वो सुरैफातः पढ़ रहा है तैयार पढ़ रहा है कौन सी सूरत पढ़ रहा है तो इतनी आवाज़ से पढ़ना भी नमाज़ में मना है इतनी आवाज़ से ना पढ़ा जाए ख़ासतौर पर जमात के दौरान कि बराबर वाला उसकी नमाज डिस्टर्ब हो और इमाम के लिए भी यही हुक्म है बात बसाओत इमाम हजरात इस तरह पढ़ते हैं कि वो अपने तई ये समझ रहे होते हैं कि मैं इतनी आवाज़ से पढ़ रहा हूँ कि मुझे सुनाई देगा जैसे जोर असर में लेकिन ये है कि वो माइक लगे होने की वजह से बसावत पीछे आवाज़ जा रही होती है तो उनको भी एहतियात करनी चाहिए कि वो इतनी आवाज़ से ना पढ़ें या अगर पढ़ रहे हैं तो माइक को थोड़ा पीछे कर लें इस तरह से इस तरह से पीछे कर लें ताकि आवाज़ लोगों तक ना जाए वो व्ररी नमाज़ ही रहे वो जहरी ना बन जाए